हेलो गेमर्स, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और न्यू वीडियो में। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो, मेरे ऊपर काउंटडाउन चालू है, नंबर चालू है। मुझे आज इतना गुस्सा लग रहा है ना गरीना को कि मैं क्या बताऊँ। मुझे लग रहा है गरीना के ऑफिस में जाके गरीना वालों को चप्पल से मारूँ यार। बहुत ही गुस्सा लग रहा है मुझे गरीना के ऊपर। मेरा आईडी सस्पेंड हुआ कम से कम 1 महीना से ज़्यादा हो गया। आईडी खुला हुआ सस्पेंड से ऊपर, तो क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा है मेरा मैच, बताओ तो मुझे। कोई भी मैच मेरा स्टार्ट नहीं होना, बी आर ना सी एस ना क्राफ्टलैंड ना कुछ, ना लॉन्ग बुल्क ना बिग हेड ना कुछ ना कुछ। मैं बस लॉबी में आता हूँ, ऐसे ही खड़ा रहता हूँ 2-3 मिनट के लिए, बस गेम को बंद कर देता हूँ। मेरा मैच स्टार्ट ही नहीं हो तो मैं क्या करूँ, बताओ तो मुझे। अगर आप लोगों को कुछ पता हो तो प्लीज़ मेरा हेल्प कर दो भाई। मेरा मैच कुछ स्टार्ट नहीं हो रहा, मुझे रैंक पुश करना है। रैंक पुश करने में दिक्कत हो, देख लो जब से सीज़न चेंज हुआ मैं प्लेटिनियम 4 का 4 ही में हूँ यार। बताओ मैं क्या करूँ। अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ मेरा हेल्प कर दो। अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना। और आज हम इस वीडियो का लाइक कम से कम 50 लाइक करते हैं, ठीक है। और मुझे एक बता, आप लोग कमेंट में बताना कि आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा देखने में अच्छा लगता है या नहीं। अगर देखना नहीं अच्छा लगता है तो चैनल को आप लोग अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो। अगर अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका पहला नोटिफिकेशन आपके पास जाए, ठीक है। अगर नहीं देखना अच्छा लगा तो साफ साफ कमेंट में बता दो, चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जा सकते हो, ठीक है। मुझे कोई कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं यूट्यूबर बनूँ चाहे नहीं बनूँ, मेरा सपना है, सपना ही रह जाएगा, ठीक है। 3 मिनट हो गया, देखो स्टार्ट नहीं हुआ मैच, तो ठीक है। आप लोग बताना मुझे कमेंट में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल एंड टेक केयर, बाय।